हमेशा आग्रह करूँगा कि वो आप सबको प्रोफेसर मेहता का परिचय कराए। श्री दिलीप सिंह ने studied abroad, he studied law and governance and taught law and governance in New York University, Harvard University, Jawaharlal Nehru University. He has held many senior positions in government, including being convener of the National Knowledge Commission. He is on the editorial board of numerous academic journals and he has received many prestigious awards, including the Infosys Prize for Social Sciences for his work on political science and international relations. Professor Mehta has studied ethical philosophy. I recently read an article by him on Max Weber and Hindu philosophy, Hindu ethics. Very interesting. He's also researched constitutional law, Indian politics, international politics, and published many books and articles. He's also an editorial consultant to the Indian Express and he's written numerous articles on contemporary politics, some of which I'm sure did not endear him to the authorities. He's involved in and very concerned about higher education and research institutions in India. He's taken a principled stand against government interference and marginalization of such institutions. For example, he resigned from the position of Executive Committee of the Nehru Memorial Museum and Library in 2016. He's presided over the work of the Center for Policy Research for many years and he was Vice-Chancellor of Ashoka University from July 2017 to July 2019. In keeping with the seriousness of this occasion, I just want to take just 2 or 3 minutes of your time. And since today is the 30th of January, the 72nd anniversary of assassination of Mahatma Gandhi, I just want to read a few, very few observations that were made after Gandhiji was killed. All these materials are available on Gandhi Heritage Portal, which you can read. I've selected a few. Reverend Martin Luther King, if humanity is to progress, Gandhi is inescapable. He lived, thought and acted, inspired by the vision of humanity, evolving towards a world of peace and harmony. We ignore him at our own risk. It is true pacifism is not unrealistic submission to evil power. It is rather a courageous confrontation of evil by the power of love. Romain Rolland, Gandhi is not only for India a hero of national history whose legendary memory will be enshrined in the millennial epoch. Gandhi has renewed for all of the people of the West the message of their Christ forgotten and betrayed. For many, he was like a return of Christ. Gandhi was a new incarnation of Jean-Jacques Rousseau and Tolstoy. I have seen here in Switzerland the pious love that Gandhi inspired in humble peasants of the countryside. Will Durant, not since Buddha has India revered any man, not since St. Francis of Assisi has any life known to history been so marked by gentleness,
disinterestedness, simplicity of soul, and forgiveness of enemies. We have the astonishing phenomenon of a revolution led by a saint. Fazlul Haq, the assassination of Mahatma Gandhi is one of the most tragic events since the great tragedy of Karbala. It is impossible to find words to express the feelings that are uppermost in our minds. May his soul rest in peace. Sheikh Abdullah, although Gandhi is no more, Gandhiji is no more, Kashmir will follow him forever. Kashmiris are laying down their lives for Gandhiji's ideas. As long as a single Kashmiri is alive, the torch of truth and unity led by Gandhiji will burn brightly. To Mia Iftikharuddin of the West Punjab Muslim League, Mahatma Gandhi's death ends an epoch of world history, Indian history, of which he was the originator. Each one of us who has raised his hand against innocent men, women and children during the past months, who has publicly or secretly entertained sympathy for such acts, is a collaborator in the murder of Mahatma Gandhi. Ho Chi Minh, I and others may be revolutionaries, but we are disciples of Mahatma Gandhi. Directly or indirectly, nothing more and nothing less. Douglas MacArthur, nothing more revolting has occurred in the history of modern world than the senseless assassination of this venerable man. That he should die by violence is one of the bitter anachronisms that seems to refute all logic. In the evolution of civilization, if it is to survive, all men cannot fail eventually to adopt his belief that the process of mass application of force to resolve contentious issues is not only wrong, but contains the germs of self-destruction. Gandhiji, however, was one of those prophets who lived far ahead of his time. Just two more. This Rajagopalachari, that's a long statement made by him, but he says, when Socrates died for his views and Christ for his faith, they believed that they would not get another example like that. And finally, this is the Hindustan Standard from Calcutta, which published on the 31st of January, just one single black page in which it was inscribed in white, Gandhiji has been killed by his own people for whose redemption he lived. This second crucifixion in the history of the world has been enacted on a Friday, the same day Jesus was done to death 1915 years ago. Father, forgive us. These are just some of the comments. I would appeal to you to take a look at it and read it. I now present to you Professor Pratap Bhanu Mehta, who will be speaking on overcoming Gandhi, Gandhi and contemporary politics.
इस व्याख्यान का एक इन दिनों एक फीचर हमारे अध्यक्ष श्री कुमार प्रशांत जी से आग्रह करूँगा तो आए और कविता पाठ के साथ speech, we have developed a tradition to recite a poem before lecture. Usually I don't like to repeat the poet, but as some of you must remember that the 2nd October 2019 I have recited Faiz Ahmad Faiz here. Nisar mein teri galiyon pe watan. But this time I am compelled to repeat the poet. And again I am reciting a small nazm by the same poet Faiz Ahmad Faiz. मैं हर बार कहता हूँ कविता पढ़ने से पहले कि कविता इसलिए ज़रूरी है हमारे लिए, हम सब के लिए, हमारे दौर के लिए, कि कविता हमारी संवेदनाओं का विकास है, विस्तार करती है, हमको अपने को समझने में मदद करती है। ये हम कह तो देते हैं लेकिन क्या हम सच में महसूस करते हैं कि कविता कोई एक ऐसा माध्यम है जो हमको खुद को भी और समाज को भी समझने में मदद करती है। तो ये जो नज़्म मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ ये 1979 में लिखी गई जब फैज अहमद फैज अपने पाकिस्तान के जेल में थे। आप जेल में उन्होंने ये नज्म लिखी जो एक तरह की आशा की नज्म है, एक तरह की चिंता की नज्म है, एक तरह के संकल्प की नज्म है और हार नहीं मानने के स्पिरिट की नज्म है। 79 में लिखी गई और 1981 में ये पब्लिश हुई और उन्होंने सामने आई। तब तक ये कविता थी जैसी कविताएं होती हैं, लेकिन 1979 में लिखी हुई कविता 1986 में एक नए तरह से लिखी है। और ये तब लिखी गई जब पूरा पाकिस्तान जियाउल हक की तानाशाही के खिलाफ किसी तरह से सड़कों पर उतरा हुआ था, जिस तरह से आज हमारे देश में लोग थे। और तब ये नज़्म लाखों की भीड़ में लाहौर के एक स्टेडियम में गाई गई। पाकिस्तान की मशहूर गायिका इकबाल मानो ने ये नज़्म उस समय पढ़ी और उसमें खास बात यह थी कि नज्म पढ़ते समय उन्होंने काले रंग की साड़ी पहनी थी। ये खास इसलिए थी कि एक मुस्लिम महिला काले रंग की साड़ी पहन कर आई इसलिए कि जियाउल हक ने यह फरमान जारी किया था कि इस्लामी देश में इस्लामी औरतों को साड़ी नहीं पहननी है। तो अपने प्रतीकों से भी और अपने शब्दों से भी उस पूरे तानाशाही को, उस पूरे इस्लामीकरण को चुनौती देती हुई ये नज़्म उस दिन स्टेडियम में पढ़ी गई।
और उसके बाद तो पता नहीं कितनी जगह पड़ी। और आज 2020 में हमारे बच्चे सड़कों पर इतनी नज़म पढ़ रहे हैं। आप इस नज़म की यात्रा देखिए, एक कविता जो जेल में निकली लिखी गई वो आज चलते हुए कितने सालों के बाद हमारे सड़कों पर चौराहों पर पढ़ी जाती है। और आई आई टी कानपुर के लड़कों ने जब इस आंदोलन के समय इस नज़म को पढ़ा तो उनको तो निकाला ही गया वहाँ से। एक प्रोफेसर ने ये बात कही कि ये एंटी हिंदू नज़म है, इसलिए ये इस तरह से पढ़ी जा रही है क्योंकि पढ़ने वाले अधिकांश मुस्लिम लड़के हैं। और इतना ही नहीं हुआ बल्कि आई आई टी कानपुर के व्यवस्थापकों ने एक कमीशन बिठाया इस बात की जांच के लिए कि क्या ये नज्म सच में एंटी हिंदू है। मुझको याद आया 1974 में जब देश में इमरजेंसी लगी थी, जब एक बार फिर से सत्ता को यह भ्रम हो गया था कि वो सारे देश का मन अपनी मुट्ठी में कर सकते हैं, तब उस इमरजेंसी में रवि बाबू की बहुत ही प्रसिद्ध प्रार्थना जो है, चित्त यथा भय शून्य वेयर माई माइंड इज फ्री फ्रॉम फियर, वो कविता जो है उसको बैन कर दिया गया। उस समय की सरकार ने कहा था कि इसको पढ़ना, इसको पब्लिश करना, इसको सुनाना अपराध है। तो जिन लोगों ने बैंड किया था आज वही बैंड हुए। अब एक नई चीज शुरू हुई है जो इस नज्म के साथ जुड़ी है। फैज मुसलमान हैं, इस्लामी कल्चर से निकले हैं, उनके संदर्भ, उनके सिंबल्स, उनके प्रतीक सभी इस्लाम से आए हैं। इसलिए बड़ा आसान है इस कविता के बारे में कहना, इस नज्म के बारे में कहना कि इस्लामी है, हिंदू की गुरुति है वगैरह। तो मैं भी सोच रहा था कि इस बात का क्या जवाब होना चाहिए, तब तक अचानक ही एक चीज मेरे सामने आई। विपुल चंद्र नागर सज्जन है, मैं इनको कोई जानता नहीं हूँ कि कौन है, मैं खोजने की कोशिश कर रहा था लेकिन अभी तक पता नहीं था। उन्होंने बहुत ही कमाल का काम किया, उन्होंने इस पूरी नज्म को जीव का क्यों रखते हुए इसका एक भारतीय स्वरूप हमारे साथ। और तब आप देखिए कि दोनों चीजें कहाँ खड़ी होती है। तो नज्म हम देखेंगे, मैं पहले मूल फैज ने जो लिखी है वो पढ़ूंगा और उसके बाद विपुल चंद नागर ने जो उसका एक नया चेहरा बनाया है वो भी आपके सामने पढ़ूंगा। बहुत छोटी सी नज्म है और थोड़े शायद उर्दू के दो शब्द ऐसे होंगे जो थोड़े कठिन पढ़ें, तो संदर्भ के साथ आप समझ सकेंगे। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम देखेंगे, कि निश्चित है कि हम ये देखेंगे। लाजिम है कि हम ये देखेंगे वो दिन की जिसका वादा है, जो लोहे अजल में लिखा है, जब जुल्म और सितम के कोहे गरा तो रूही की तरह उड़ जाएंगे, जब महकूमों के पांव चले ये धरती धड़धड़ धड़केगी और अजले हकम के सर के ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी, हम देखेंगे जब अर्ज खुदा के काबे से सब बुत उठवाए जाएंगे, हम देखेंगे जब अहले सफा महदूद हरम मसनद पे बिठाए जाएंगे, जब ताज उठाए जाएंगे, जब तख्त गिराए जाएंगे, हम देखेंगे। बस नाम रहेगा अल्लाह का, आखिरी मंत्र है, बस नाम रहेगा अल्लाह का जो गायब भी है हाजिर भी, जो मंजर भी है लागिर भी, उठेगा आलम हक का नारा जो मैं ही हूं और तुम भी हो, और राज करेगा खुदा जो मैं ही हूं
और तुम भी हो, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। ये फैज की नज्म है जिसमें एक साधारण लोग, साधारण जनता जब परिवर्तन करेगी, परिवर्तन की ताकत करेगी और परिवर्तन की जगहों पर स्थापित होगी, तब क्या नज़ारा होगा, उसको खींचने की कोशिश उन्होंने की है। और तो वो कहते हैं कि कोशिश करने वाले हम भी हैं और तुम भी हो, अनाधार है। इसका अगर संदर्भ हम समझने की कोशिश करें, ये हिंदू विरोधी वाली बात के संदर्भ में, तो विपुल चंद नागर जी ने जो लिखा वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। वो लिखते हैं कि निश्चित है कि हम देखेंगे, निश्चित है कि हम देखेंगे वो दिन की जिसका वादा है, जो वेदों में लिख रखा है, जब अत्याचार का हिमालय भी रुई की तरह उड़ जाएगा, हम प्रजाजनों के कदमों तले जब धरती थर थर धड़केगी और शासकों के सर पर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी, हम देखेंगे। जब स्वर्ग लोक से पृथ्वी से सब असुर संहारे जाएंगे, हम दिल के सच्चे और वंचित गद्दी पर बिठाए जाएंगे, सब जब मुकुट उछाले जाएंगे, जब सिंहासन तोड़े जाएंगे, हम देखेंगे। हम दिल के सच्चे और वंचित गद्दी पर बिठाए जाएंगे, सब मुकुट उछाले जाएंगे, सिंहासन तोड़े जाएंगे, बस नाम रहेगा ईश्वर का, बस नाम रहेगा ईश्वर का, जो सगुण भी है, जो कर्ता भी है, साक्षी भी। उठेगा शिव हम का नारा, जो मैं भी हूं और तुम भी हो, और राज करेगा ब्रह्म पुरुष, जो मैं भी हूं और तुम भी हो, हम देखेंगे। हम देखेंगे, निश्चित हम देखेंगे वो दिन जिसका वादा है। ये एक संदर्भ और एक मूल पैराग्राफ, दोनों को अगर हम साथ में रखकर देखें तो शब्दों के और प्रतीकों के फर्क के अलावा ये सभी परिवर्तन की नज़में हैं जिन्होंने आज हम सब लोगों को, स्त्री पुरुष, लड़के लड़कियाँ, सबको ये भरोसा दिलाया है कि चाहे शासन कुछ भी करे, अपनी ताकत के गुमान में साधारण लोगों को कुचलने की चाहे जितनी भी कोशिश करे, साधारण लोग कभी कुचले नहीं जाते। जिन लोगों से समाज बना है, जिन लोगों से मुल्क बना है, वो कभी हराए नहीं रहते। हारते वो लोग हैं जिस गलतफहमी में रहते हैं कि वही कर्ता है, वही ईश्वर है, वही खुदा है। तो विद दिस बैकग्राउंड I most humbly request Professor Mehta to come and present you. बहुत बहुत धन्यवाद किशान जी। आज का जो अवसर है इसकी शुरुआत एक मिनट मौन से करें, उपयुक्त रहेगा कि न केवल हम गांधी जी को याद करेंगे, लेकिन गांधी जी हमेशा ये सोचते थे कि ज्ञान का बिंदु मौन से ही जागृत होता है। और आजकल के माहौल में जहाँ भाषा और लड़ाई का इतना गहरा संबंध बन चुका है कि भाषा को लड़ाई से निकालना और उबारना इतना कठिन हो गया है, इस मौन की उपयोगिता और भी ज्यादा बढ़ रही है। तो अगर हम इससे
एक और प्रार्थना करूँगा। मुझे निमंत्रण दिया था और इन्विटेशन बांटा गया था, तो ये कहा गया था कि ये जो वक्तव्य है अंग्रेजी में हो, लेकिन यहाँ पे आया हूँ, लोगों को देखा, मैं दोनों भाषाओं में बोलूँगा, थोड़ा हिंदी में थोड़ा अंग्रेजी में, ताकि किसी को ये ना लगे कि कोई भी भाषा यहाँ असंगत है। मैं थोड़ा सा अटपटा इसलिए महसूस करता हूँ कि ना तो मैं गांधी स्कॉलर हूँ, ना एक तरह से कह दीजिए गांधीयन, और वैसे किसी को भी गांधीयन कहना बहुत कठिन है। एक तो नेता हैं हमारे बीच, योगेंद्र जी यहाँ मौजूद हैं, जो शायद कभी उस पराकाष्ठा पर पहुँच सके, लेकिन गांधी एक ही हो सकता है और गांधीयन भी एक दो ही हो सकते हैं, क्योंकि उन्होंने जो मापदंड दिया हमको नैतिकता का, संवेदनशीलता का, आध्यात्मिकता का, किसी को ये कहना कि वो उनके कदमों पे चल रहे हैं बिल्कुल असंगत सा लगता है। सबसे पहले वो से एक स्केप्टिसिज्म का भाव निकालता है कि और कुछ एसोसिएशन हो गया है कि गांधीयन का, गांधीयन तो एक गांधी ही हो सकते हैं, तो इसलिए उनपे बोलना, आज के मौके पर उनके विचारों के बारे में सोचना, मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता। लेकिन आज देश एक ऐसे माहौल से गुजर रहा है, हमारा जो रिपब्लिक है, गणतंत्र है, एक ऐसे संजीदा मौके से गुजर रहा है कि हम सबको प्रयास करना पड़ेगा, सबको मिलके सोचने का कि इस गणतंत्र को कैसे बचाया जाए, और इस गणतंत्र को बचाने में गांधी की क्या भूमिका, गांधी के विचारों की क्या भूमिका है। जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा एक तरह से प्रोवोकेशन सा है, मैं अपने आप से ही जूझ रहा हूं कि जब मैं गांधी का विचार करता हूं, गांधी पढ़ाते हैं हमारी यूनिवर्सिटीज में, तो गांधी के दो स्वरूप सामने आते हैं। एक वो स्वरूप है जो हम सबको प्रेरणा देता है, गांधी नैतिकता की पराकाष्ठा है, गांधी ने जो बलिदान किए, किसी और मनुष्य की उन बलिदानों से तुलना नहीं की जा सकती। गांधी प्रेरणा का स्रोत है, गांधी हमारे, हमको जब डर लगता है तब हमारा साहस बढ़ाते हैं। गांधी ने जो गुरुदेव का गीत अपनाया, अकेला चलो रे, एक तरह से हमेशा हमको अपने उत्तरदायित्व के बारे में याद दिलाता है। परिस्थिति कैसी भी हो, संकट कैसा भी हो, उत्तरदायित्व से निकलने का कोई बहाना नहीं है। ये वो गांधी है जिनकी आज भी अगर आप क्लासरूम में जाके कोई भी उनके जीवन का किस्सा सुनाए, कितने भी सिनिकल हो जाए, लेकिन विद्यार्थियों की आंखों में आंसू आ ही जाते हैं। कोई भी कोई उनके जीवन का व्याख्या है, तो एक तो वो गांधी है जो हमारे जनमानस में बसा है, जिस गांधी के बारे में दिलीप सिंह जी ने जिक्र किया, दुनिया के इतने लोगों ने उनको सराहा। लेकिन एक दूसरे गांधी है, वो जो गांधी नोहाखली में अकेले बैठे थे, जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता की खुशियों में शामिल होने से मना कर दिया, जिन्होंने 1957 में कहा, नहीं कहा रहा, कि सबसे उपयुक्त रिस्पॉन्स एक मौन और एक चुप्पी है। उन्होंने एक तरह से ये दावा पेश किया कि वो देश की जो आम धारा है उससे एक तरह से अलग हो चले हैं। अकेला चलो ले प्रेरणा का स्रोत भी है, लेकिन अगर एक मार्क्सिस्ट टर्म यूज करें तो एक एलियनेशन भी दर्शाता है, एक रिलेशनलेसनेस। अब अकेला कब चलते हैं, जब आपके आसपास एक असंबद्धता सी हो गई है, कोई भी नहीं चल रहा है तो भी हम चल रहे हैं। और आज जब हम विद्यार्थियों से बात करते हैं गांधी के बारे में, तो उनमें द्वंद्व यही रहता है कि गांधी को हम किस रूप में देखें,
Gandhi of praxis, Gandhi the revolutionary, Gandhi the satyagrahi, Gandhi the public figure, Gandhi the politician. Or this Gandhi, whose ultimate rebuke to the nation was silence. This Gandhi who's completely housed and homeless. And if you think about Gandhi's assassination, near the 48 mein, jab Godse ne bandook chalayi. Aaj hum ye to dekh rahe hain Godse versus Gandhi. Kuch log hain Hindustan ko Godse ka bhara bada acha hai. लेकिन उस दिन 1948 में भी एक बड़ा गहरा द्वंद्व चल रहा था गांधी को लेकर, क्योंकि सच्चाई ये हम किसी को नहीं पता था गांधी के साथ करें क्या. वो नेशन स्टेट की आइडियोलॉजी में फिट नहीं करते हैं, वो आधुनिक कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी में फिट नहीं करते हैं, वो नॉर्मल जो पॉलिटिक्स है लेन देन की, साम दाम गण भेद की, उसमें नहीं. ना नेहरू को पता था गांधी के साथ क्या करें, ना पटेल को पता था गांधी के साथ क्या करें. और ये सोचने वाली बात है कि अगर गांधी 3-4 साल और जिंदा रहते तो क्या जो भारत के गणतंत्र का स्वरूप है वो बन पाता. गांधी के मरने से जो गणतंत्र को लाभ कि कुछ समय के लिए जो हिंदू राष्ट्रवाद था वो डीलेजिटिमाइज हो गया. अगर गांधी जिंदा रहते, गांधी गोडसे की बंदूक से नहीं मरते, तो क्या वो डीलेजिटिमाइजेशन हो पाता. हमारा जो एक नैरेटिव है भाई नेहरूवियन ईयर्स थे, गोल्डन ईयर्स थे, एक तरह से एक नया सपना था, एक नए संविधान की नई मर्यादा थी, पार्टीशन से उस मर्यादा ने सबक सीखा था. लेकिन वो मर्यादा क्या इसी नील पे टिकी हुई थी कि एक हिंदू ने गांधी को मारा. और अगर वो हत्या नहीं हुई होती तो क्या 1950, 1951, 1952 में जो हिंदू राष्ट्रवाद का स्वरूप था वो और उग्र होता, और इस तरह से उग्र होता कि शायद कांग्रेस पार्टी नहीं संभालता. सोचने वाली बात है. कॉन्डेसेंशन ऑफ हाइंडसाइट पोस्टेरिटी. दूसरी बात ने जो गांधी मरने से पहले उसने कांग्रेस पार्टी को एक कर दिया. अगर गांधी जी हत्या नहीं होती हुई होती तो क्या 1949 में, 1950 में, 51 में कांग्रेस पार्टी में फूट गया. क्या यह मुमकिन है कि नेहरू और पटेल में मनमुटाव इस हद तक बढ़ सकता था कि शायद वो अलग हो जाते. और अगर कांग्रेस पार्टी में फूट पड़ जाती 1950-1951 में तो हमारे संविधान का क्या होता. ये जिस पार्टी ने एक तरह से जो पार्टी गांधी की देन थी, पार्टी को गांधी डिस्बैंड करना चाहते थे, क्या होता. तो आज का जब युवा विद्यार्थी सोचता है गांधी के बारे में तो वो दोनों बातें यही करके सोचता है कि गांधी बहुत अहम है लेकिन गांधी के साथ करें क्या. और वो विडंबना देश ने 1950 में एक तरह से कह दीजिए कि नाथुराम गोडसे ने हत्या की, लेकिन जो सेंस ऑफ रिलीफ था, पॉलिटिकल सेंस में रिलीफ, व्यक्तिगत सेंस में नहीं, पॉलिटिकल सेंस में रिलीफ, वो शायद गोडसे से ज्यादा था. ये बातें आज के माहौल में क्यों दोहराई जाए, व्हाई. क्योंकि एक तरह से गांधी का जो पॉलिटिकल करियर है एक नया नजरिया और एक नया दृष्टिकोण भी चाहिए जो इन दोनों संदर्भों को कि गांधी महान है क्योंकि वो एक एकल हो गए एक तरह से,
गांधी प्रतीक है हमारे राष्ट्रवाद का, हमारे राष्ट्रीय मूवमेंट का, हमारी मूल्यों का, लेकिन वो उस असंबद्धता का भी प्रतीक है जो हमारे में और उन मूल्यों में थी, और वो शायद असंबद्धता हमसे छुपी रह गई क्योंकि गोडसे ने गांधी को गोली मारी। आज के समय की तुलना लोग अक्सर 1920s 1930s से करते हैं। दिलीप सिमियन कोर्स पढ़ाते हैं 1930s पे, राइज ऑफ नाज़िज़्म, फैशिज्म, टोटलिटेरियन आइडियोलॉजीज। और आज जो परिस्थितियां बन रही है हिंदुस्तान में, उसमें कई बार ये तुलना की जाती है कि क्या हम उन्हीं परिस्थितियों से गुजरे हैं 1930 में, जिस तरह के वाक्यात है जर्मनी, किस तरह की तुलना है, क्या हम ऐसे संदर्भ से गुजर रहे हैं जहां किसी एक कम्युनिटी को उनकी पहचान के लिए उनको शोषित किया जाएगा, उनको देश की मूलधारा से अलग रखा जाएगा। क्या हम एक ऐसे घटनाक्रम से गुजर रहे हैं जहां पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में एक तरह से आस्था कम हो गई है, इलेक्शंस में आस्था है, इलेक्टोरल लेजिटिमेशन में आस्था है, लेकिन उस इलेक्टोरल लेजिटिमेशन में एक तरह से एक स्ट्रॉन्ग लीडर के लिए जो बल बढ़ रहा है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को उसने लगभग खत्म कर दिया। क्या हम एक ऐसे पड़ाव से गुजर रहे हैं, एक चीज के बारे में गांधी जी हमेशा कहा करते थे, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर बाय इटसेल्फ शुड बी अ प्रोवोकेशन, कि लोगों में एक चाह सी हो गई है कि कैसी भी हो सकता अच्छी बुरी किसी को भी शोषित करे, अगर केंद्रित हो जाए किसी व्यक्ति में तो हमारी सब समस्याओं का समाधान हो जाएगा। तो तीन एटीट्यूड थे फासिज्म के, टारगेट अ माइनॉरिटी फॉर गुड आर, टू कंटेम्प्ट फॉर नॉर्मल प्रोसेसेस ऑफ पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स, एंड फंडामेंटली द लीडरशिप प्रिंसिपल। अब वो जो ओथ लेते थे इटालियन फासिज्म में, द लास्ट लाइन ऑफ दैट ओथ वाज मुसोलिनी इज ऑलवेज राइट, कर लीजिए हुज। और जितनी हमारी चर्चाएं हैं, जितने हमारी डिबेट्स हैं, वो ये स्वरूप लेंगे कि चर्चा में किसी को रुचि नहीं है। अगर उस नेता ने कहा सही तो सही, उस नेता ने कहा गलत तो गलत, उस नेता ने कल कहा कि हम ग्लोबल इकोनॉमी में इंटीग्रेट करना चाहते हैं सही, उस नेता ने 6 महीने बाद कहा हम स्वदेशी बनना चाहते हैं सही। हमारी जो आस्थाएं हैं वो नेतृत्व से बंधी हुई है, ना कि हमारी नेतृत्व में आस्था हमारे मूल्यों से बंधी हुई है। एक तरह से वो जो रिवर्शन होता है प्रिंसिपल का, जिस तरह राजनीति में अक्सर होता है, हमारी आस्थाएं हमारी पहचान से बन जाती है, हमारी पहचान हमारी आस्थाओं पर निर्भर नहीं करती। तो एक जो कंपेरिजन करते हैं लोग तो ये करते हैं हमारे संदर्भ की 1920 1930 से, कि क्या ये जो गणतंत्र है इसमें ऐसी संभावना है कि जो यूरोप में हुआ और जिस तरह के लक्षण दिखाई दे रहे थे वो लक्षण और जोर पकड़ सकते हैं। लेकिन 1920-1930 से दूसरी तुलना भी की जा सकती है, और वो दूसरी तुलना ये है जो भारत में हुआ। गांधी जी ने अपना जीवन हिंदू मुस्लिम एकता के लिए नौछावर कर, उस एकता के लोगों ने गोली खाई और उसके प्रति वो शुरू से प्रतिबद्ध थे खिलाफत मूवमेंट से लगा के, और जिस दायरे में उन्होंने एकता को सोचा, जिस एकता के बारे में सोचा, वो एक बिना शर्त की एकता थी। मेरे मित्र हैं उदय मेहता, उनका एक बहुत बढ़िया लेख है गांधी एंड खिलाफत मूवमेंट इन फ्रेंडशिप। गांधी जी का काफी विरोध हुआ था खिलाफत मूवमेंट को समर्थन देने के लिए, और अगर आधुनिक आंखों से देखें तो शायद जो विरोध था कुछ हद तक ठीक भी था। उसने एक तरह से एक रिलीजियस लैंग्वेज को लेजिटिमाइज किया, सभी नाराज हो गए उससे, जिन्ना भी नाराज हो गए, लेफ्ट विंग वाले भी नाराज हो गए,
लेकिन गांधी जी ने जब कहा कि खिलाफत का क्यों समर्थन, उनका जवाब ये था कि जो हिंदू मुस्लिम एकता है तो सही मायने में एकता है, तो वो एक अनकंडीशनल फ्रेंडशिप का रूप लेगी। जैसे आप दोस्त से कोई शर्त नहीं रखते कि अगर आप ऐसे हैं तो हम ऐसा करेंगे, आप वैसे हैं तो हम ऐसा करेंगे। जो मैत्री का भाव है उसका जो मूल सार है वो यही है कि इस मैत्री में कोई शर्त नहीं है। और वो समझते ही है कि जो खिलाफत मूवमेंट है वो एक तरह से यही दर्शाने का अवसर है, इसमें कोई शर्त नहीं है, हम कुछ मांगेंगे नहीं वापस कि भाई हम खिलाफत में आपका साथ दें तो आप हमारे लिए ये करेगा। अगर इस एकता की वो बुनियाद रहे ये अशर्त, जिसको कह दीजिए एक तरह से अशर्त मैत्री हो जाए तो ये बुनियाद सही रहेगी। और अगर इस बुनियाद में नाप तोड़ हो गया, शर्तें हो गई, तो इसको बहुत आसान हुआ तो। लेकिन क्या हुआ 1920 के बाद? 1920 के बाद राजनीति ने जैसे कह दीजिए एक नया मकाम किया। मकाम क्या लिया? गांधी जी ने बात करी इस अशर्त मैत्री की। मुसलमान चाहे कैसे भी हो, हिंदू चाहे कैसे भी, सोचने वाली बात ही नहीं। लेकिन जो राजनीति हमारी चली वो चली शर्तों वाली राजनीति। सत्ता का बंटवारा कैसे, किसको कितना हिस्सा मिले, और ये जो भाषा थी ये केवल पार्टीशन के संदर्भ में नहीं, अलग देश होना चाहिए कि नहीं, दो राष्ट्र हैं कि नहीं, इनफैक्ट अगर एक राष्ट्र होता तो ये भाषा और भी ज्यादा वाजिब हो जाती है। भाई एक राष्ट्र में अगर है ये दोनों कम्युनिटीज, सत्ता का बंटवारा कैसे होगा, किसके हिस्से में क्या आएगा, किसके हिस्से में कितनी सत्ता होगी, किन कानूनों पर किसका हक होगा, ये सब भाषा शर्तों की भाषा है। कि अगर हमने इन चीजों का इस तरह से निवारण नहीं किया, कुछ सुलझाया नहीं, तो हमारी मैत्री वही खत्म। और एक तरह से देखिए अगर आप रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के संदर्भ में आज हम बात करते हैं कम्युनलिज्म की, उसका जो सबसे जो गहरा प्रश्न हमारे सामने है कि ये जो कम्युनिज्म की भाषा थी ये एक डेमोक्रेसी से ही उभरी भाषा थी, क्योंकि डेमोक्रेसी में कि ये सवाल उठता है सत्ता किसके पास है, मेजॉरिटी के पास नहीं, क्योंकि नंबर्स की ताकत है, संख्या महत्वपूर्ण रखती है, महत्व रखती है। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की भाषा है कि अगर हमारे प्रतिनिधि हों तो कौन ये कह सकता है कि कौन किसका प्रतिनिधि है। जिन्ना और कांग्रेस में लड़ाई क्या थी, वही लड़ाई थी। सो जो मुकाम आया इंडियन पॉलिटिक्स में वो ये आया कि एक तरफ तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की भाषा जो अपने मूलभूत आधार में एक तरह से शर्तों की भाषा थी, आपको सेपरेट इलेक्टेड मिलेगा कि नहीं, आपके लिए 30% सीट रिजर्व होगी नहीं, अच्छा थी अगर 40 दे दी तो क्या आपने अपीजमेंट कर दिया, किसी और का हक छीन लिया। एक तो वो भाषा थी और एक गांधी की भाषा थी। गांधी की भाषा में जो एक दूसरा जोर था वो एक सांस्कृतिक जोर था। ईश्वर अल्लाह तेरो नाम सबको संबंधी दे भगवान, जैसे प्रशांत जी ने पढ़ा वो ही तुम है वो ही मैं, एक सांस्कृतिक भाषा थी। अगर हम उस समय का साहित्य भी देखें तो एक बड़ी अजीब सी चीज उभर के आती है 1930-1925 के बाद, कोई भी नॉवल देखिए हिंदू मुस्लिम रिलेशंस पे पार्टीशन पे, कि एक तो सांस्कृतिक भाषा बोली जाती है कि किसी तरह से ऐसा नहीं है हिंदू मुस्लिम्स में तनाव नहीं हुए, मारकाट नहीं हुई, लेकिन जैसे तैसे एक तरह से साझा संस्कृति बननी शुरू हुई। और अगर साझा संस्कृति नहीं भी बननी शुरू हुई, एक तरह का वर्नैक्युलर सेक्युलरिज्म बनना शुरू हुआ,
सबको अपनी जगह दे दी गई, सबको ये कहा गया आपके लिए यहाँ जगह है। नेहरू ने जब कहा इंडिया इज अ पैलिमसेस्ट, यहाँ पे हर संस्कृति ने आके इस देश को अपना बना लिया, इस देश ने हर संस्कृति को अपना बना लिया। एक सिविलाइजेशनल इमेजिनेशन निकलनी शुरू हुई, और वो सिविलाइजेशन इमेजिनेशन वो गांधी की भाषा में नहीं, शब्दों की भाषा नहीं है, किसी को ये अधिकार ही नहीं है किसी से पूछने का ये देश किसका है, किस सभ्यता का है। तो एक तो वो भाषा थी, लेकिन उस समय के साहित्य में अगर आप देखें तो जब पॉलिटिक्स आ जाती है, यूपी में जब इलेक्शंस होते हैं 1935 इलेक्शंस के बाद, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बाद, तो सबसे पहला रिएक्शन ये होता है अरे ये कांग्रेस ही आ गए, ये मुस्लिम लीग वाले आ गए, ये वोट बैंक की राजनीति आ गई, ये रिप्रेजेंटेशन की राजनीति आ गई। और ये जो राजनीति है, ये जो हमारी संस्कृति निकल के आ रही थी, साझा संस्कृति कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, एक तरह से ये राजनीति उस संस्कृति को विकृत कर देती है, क्योंकि उस संस्कृति का आधार ही था कि वो प्रश्न नहीं पूछती थी, आपका अस्तित्व नहीं पे प्रश्न चिन्ह नहीं लगाती थी। और आज भी अगर हम देखें आज के संदर्भ में भी, ये दो भाषाएं एक तरह से कोलाइड कर रही है। जब हम हिंदू मुस्लिम एकता की बात करते हैं, धार्मिक एकता की बात करते हैं, तो एक तरह से गांधियन ग्रामर निकालने की कोशिश करते हैं, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, अहिंसा की बात करते हैं, प्रतीक निकालते हैं देश, एक तरह से वो चित्र लगा दीजिए कि हर पहचान के व्यक्ति का इसमें रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, ये सभ्यता सबकी। लेकिन जैसे ही वहां से निकल के राजनीति में आते हैं, बात है वही, किसको कितना मिलेगा ये जब तक तय नहीं है तब तक हम कैसे कह सकते हैं कि हम इनके साथ रह सकते हैं कि नहीं रह सकते। तो ये जो एक द्वंद था, गांधी जी उसको सुलझा नहीं पाए, और वो जो एक तरह से उनकी जो असंगति से जो अपने आप महसूस करते थे, 1930s में उन्होंने कहना शुरू कर दिया था इरेलेवेंट टू इंडिया, इरेलेवेंट टू इंडियन पॉलिटिक्स, आई एम अ मार्जिनल फिगर। वो असंगति, ये जो कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स, रिप्रेजेंटेटिव पॉलिटिक्स की जो एक भाषा थी, उस भाषा से ये संगति थी कि भाई मैं तो नापता तोलता नहीं हूं, मेरी तो दोस्ती शर्तों पे निर्भर नहीं करती है, लेकिन आप सब ये कह रहे हैं पहले बताइए कौन इसको कितना देगा। और मैं ये वाक्य इसलिए दोहरा रहा हूं क्योंकि आज के माहौल में जब ये स्पष्ट हो गया है कि जिस तरह की हमारी सरकार है वो तीन चीजें करना चाहती है स्पष्ट रूप से, एक तो वो इस देश को कॉम्युनलाइज करना चाहती है और उस कॉम्युनलिज्म के आधार पर एक हिंदू मेजोरिटेरियन राष्ट्र की स्थापना, इस देश का सांस्कृतिक हुलिया बदलना चाहती है, बिल्कुल स्पष्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं। और उनके खुद के वाक्य ही सुन लीजिए, ये अब इंटरप्रिटेशन की गुंजाइश नहीं रखी है, आपको सिर्फ उन्हीं के वीडियो चलाने पड़ते हैं। दूसरी प्रिंसिपल ऑफ लीडरशिप एंड अथॉरिटेरियनिज्म कि जितनी भी हमारी मध्यस्थता करने वाली संस्थाएं थी, न केवल ऑफिशियल संस्था, सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन, आरबीआई, लेकिन जो हमारी सिविल सोसाइटी के ऑर्गेनाइजेशन थी, भारत के बारे में जो कि हुआ था, लेकर का एक वाक्य है इंडिया इज नो स्टेट ऑल सिविल सोसाइटी, चाइना इज ऑल स्टेट नो सिविल सोसाइटी, लेकिन उसमें जो गहरा सच ये था कि हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है उसमें एक तरह से सत्ता का एक विकेंद्रीकरण स्वाभाविक है, लैंग्वेज के आधार पे, रीजन के आधार पे, रिलीजन के आधार पे, कास्ट के आधार पे, लोकल आइडेंटिटीज के आधार पे, और वो जो एक विकेंद्रीकरण है हमारे समाज का, वो हमारे समाज को बहुत ज्यादा बल देता है, इस गणतंत्र को भी बहुत बल देता है।
जब रूडोल्फ ने किताब लिखी थी मॉडर्निटी ऑफ ट्रेडिशन, कास्ट का जो डेमोक्रेटाइजिंग रोल था, लीजन का जो डेमोक्रेटाइजिंग रोल था, कि एक जो सहज विकेंद्रीयकरण था, और वो सहज विकेंद्रीयकरण इसको कह लीजिए हमारे सामाजिक ढांचे से निकला हुआ था, इसको किसी को किसी ने इसको बनाया नहीं, ये कोई ऑफिशियल संस्थात्मक सिविलाइजेशनल प्रक्रिया थी। उस विकेंद्रीयकरण को बिल्कुल खत्म करना ताकि पूरा देश एक तरह से एक ही पहचान और एक ही आइडेंटिटी से जुड़ जाए, क्योंकि उसका स्वाभाविक स्वरूप था अगर वो एक ही आइडेंटिटी से जुड़ गए जिस तरह से ये चाहते हैं तो वो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर काफी खत्म हो जाएगा। 1991 में भी हम कहते थे भाई मंदिर के फोर्सेज हैं, मंडल के फोर्सेज उसको अपोज करेंगे, रीजनल फोर्सेज उसको अपोज करेंगे। आज शंका होती है इस बात कि क्या भारतीय समाज में कुछ इस तरह का नया स्वरूप लिया है कास्ट में रीजन में, कि वो एक जो स्वाभाविक ब्रेक थे एक केंद्रीयकरण पे, अब वी कैन नॉट टेक दैट फॉर ग्रांटेड, सोशियोलॉजिकली वी कैन नॉट टेक दैट फॉर ग्रांटेड, कुछ हद तक वी कैन नॉट टेक दैट फॉर ग्रांटेड बिकॉज Those movements have their success. Linguistic states बन गई, caste जैसे कह लीजिए एक focal point of identity बन गया politics में, लेकिन जो उस caste के स्वरूप से politics से हासिल किया जा सकता था वो more or less कर लिया। आज बात यह है कि caste छोटे छोटे moves में बढ़ जाए। So एक ये जो बीजेपी को जो एक मौका मिला है कि वो जो स्वाभाविक सामाजिक विकेंद्रीकरण था भारतीय समाज का, वो विकेंद्रीकरण एक तरह से और भी बिखरना शुरू हो गया है, जिसकी वजह से एक मोबिलाइजेशनल पॉसिबिलिटी बन गई है, और जिसको एक अथॉरिटेरियन नेशनलिज्म में ढाला जा सकता है। और जो तीसरी चीज ये चाहते हैं, जो दूसरी चीज से जुड़ी भी है, वो ये है हिंदू समाज को बदलना, कि हिंदू धर्म ना होके आस्थाओं से जुड़ा ना होके राम के नाम से जिस तरह से गांधी जी उससे जुड़ा ना होके ये एक संख्यात्मक पहचान बन जाए, एथनिक आइडेंटिटी बन जाए। इसका ना तो कोई मूल्यों से वास्ता है, ना कोई शास्त्रों से वास्ता है, ना कोई परंपरा से वास्ता है। इनफैक्ट बीजेपी इज द सिंगल मोस्ट रेडिकल चैलेंज टू हिंदुइज्म, मच मोर देन एनी फॉर्म ऑफ हिंदुइज्म। तीनों चीजें एक साथ जुड़ रही हैं। ये परिस्थिति इमरजेंसी से भी अलग है। इमरजेंसी में तो एक ही लड़ाई थी कि शुरू में 1980s में कम्युनिज्म हो गया था थोड़ा उसी तरह, लेकिन एक ही लड़ाई थी, डेमोक्रेटिक राइट्स की लड़ाई थी। आज आप इन तीनों फ्रंट्स पे एक साथ लड़ रहे हैं कि अगर डेमोक्रेसी की लड़ाई लड़े तो ये कम्युनिज्म का पासा है। कॉम्युनिज्म का भाषण किस चतुराई से फेंकेंगे, इन्होंने ये सिद्ध करने की कोशिश करी है कि भाई देखिए इंडिपेंडेंस के पहले भी ये सत्ता और बंटवारे की लड़ाई होती थी, बंटवारा हो गया हिंदुस्तान का, लेकिन वही जो नाम तोल का खेल खेलते थे जिन्ना और, इनका कहना यह है कि कांग्रेस पार्टी ने उसी नाम तोल के खेल को इंडिपेंडेंस के बाद कायम रखा और उसी नाम कोल के खेल में माइनॉरिटीज को कह दीजिए एक तरह से वीटो दे दिया भारत के संविधान पे, भारत की पहचान में। तो इनके प्रेसिडेंट का जो एक वाक्य है कि माइनॉरिटीज हैड वीटो ओवर इंडिया, वी विल मेक माइनॉरिटीज इररिलेवेंट टू इंडिया, कि हम उसी भाषा में जो नाम कोल की भाषा थी उसी में यह सिद्ध कर देंगे कि एक ऐसा गठबंधन बनाया जा सकता है जिनको एक विकेंद्रीकरण वाली शक्ति, सामाजिक विकेंद्रीकरण वाली शक्तियों की जरूरत नहीं है, और उसमें जो सबसे पहला टारगेट है वो माइनॉरिटीज, उनका वोट उनका रिप्रेजेंटेशन की तो जरूरत नहीं है, उनको एक तरह से मार्जिनलाइज कर दिया जाए नेशनल मेनस्ट्रीम से। तो सवाल यह है जो हमारे सामने होता है कि
आज के माहौल में ऐसी अगर चुनौती आए तो एक तो सांस्कृतिक चैलेंज होगा गांधी की भाषा में। उसको हम कई आयामों में सोचेंगे, हम अहिंसा के आयाम में सोच सकते हैं कि किसी को किसी पे भी हिंसा करने का हक नहीं है उसकी पहचान की वजह से, वो तो एक बिल्कुल बेसिक ह्यूमन वैल्यू है। हम उसको इस आयाम में सोच सकते हैं कि एक भारत की सांस्कृतिक कल्पना है, सिविलाइजेशन कल्पना है, जिसका वजूद ही यही रहा है कि हर संस्कृति हमारी है और हम हर संस्कृति के हैं। न केवल ये हिंदुइज्म इस्लाम की बात नहीं है, वेस्ट की भी बात है, हम वेस्टर्न कंट्री भी, हम एनलाइटनमेंट पावर भी है, फॉर्मेशन कंट्री भी है। तो एक जो द्वंद्व चल रहा है और आप जो आइकोनोग्राफी देखेंगे किसी प्रोटेस्ट में जा रहे हैं वो उस सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में चल रहा है, लेकिन उसके नीचे ये छिपा हुआ गहरा सवाल बार बार अपना सर उठा रहा है कि इस प्रजातंत्र में सत्ता का बंटवारा, पावर का बंटवारा क्या ऐसा स्वरूप लेगा कि हर कम्युनिटी ये कॉन्फिडेंस से कह सकेगी कि हाँ ये जो सरकारी ढांचा है, ये जो सत्ता का ढांचा है, इसमें हम भी हैं, ये हमारे लिए भी है। पार्टीशन ने क्या किया, एक तरह से कह दीजिए उस प्रश्न को पोस्टपोन कर दिया जो तरह तरह के प्रपोजल्स डिस्कस हो रहे थे 1947 से, वो टेबल्स उठ गए रिलीजियस रिप्रेजेंटेशन जिसकी सेक्युलर स्टेट में कोई जगह नहीं हो सकती, वो एजेंडा से हट गया, सेपरेट इलेक्टेड एजेंडा से हट गए, वो सब चीजें वाजे में हटना था हट गए। लेकिन उनके हटने का जो ये परिणाम हुआ वो और जो भारत का संवैधानिक ढांचा था वो इस बात पर निर्भर करता था कि जो भारत की डेवलपमेंट प्रक्रिया जिस तरह से इस प्रजातंत्र को जो डीपनिंग कहते हैं वो ऐसा स्वरूप ले कि हर कम्युनिटी स्वाभाविक रूप से बिना अपनी पहचान का मुद्दा उठाए ये कह सके या हमें कोई भय नहीं है, ये सत्ता हमारी है। कुछ हद तक एक राजनीतिक संदर्भ में कास्ट के मामले में कह दीजिए हमें थोड़ी सफलता मिली, डीपनिंग ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी का योगेंद्र जी ने लिखा था। सामाजिक रूप से हमें बहुत आगे बढ़ना है, आज भी जिस तरह की दुर्दशा है दलितों की, इट्स अ स्कैंडल 70 इयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस। लेकिन एक आइडियोलॉजिकल एक्सेप्टेंस तो था उस भाव का कि ये गणतंत्र तभी सफल हो सकेगा जब यहां का हर नागरिक ये समझेगा कि ये गणतंत्र उसका है। लेकिन आज माइनॉरिटीज के संदर्भ में कहना पड़ेगा और स्पष्ट रूप से कहना पड़ेगा वही 1920 और 1930 के सवाल वापस उठ खड़े हुए हैं। एक तरफ बीजेपी है जो ये कहती है ये तो संख्या का खेल है, इस संख्या में समानता है, 1% 1 vote, और अगर इस समानता से एक ऐसा गठबंधन निकले जिसमें अल्पसंख्यकों की जरूरत नहीं है तो क्या नुकसान है, ये तो डेमोक्रेसी है। और हम दिखा देंगे करके जो इनका जो पॉलिटिकल जीनियस है कि इन्होंने करके दिखा दिया कि पहली बार एक ऐसा रूलिंग फॉर्मेशन आया है और उस In that sense, it's even different from NDA one, जो बिल्कुल अपने सपोर्टर्स को यह कह सके हम माइनॉरिटीज को इरेलेवेंट कर रहे हैं। लेकिन अगर वो वाकई उसमें सफल हो गए तो फिर वो 1920-1930 वाले सवाल, जिन सवालों से गांधी जी ने अपने आप को अलग कर लिया वो वापस उठ के उभर के आए। आज के संदर्भ में जो सबसे प्रोत्साहन देने वाली बात है
कि शाहीन बाग में जो बैठे हैं जो हमारे युवा प्रोटेस्ट कर रहे हैं आंदोलन कर रहे हैं वो एक नई भाषा की कोशिश ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, एक नई भाषा ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं क्या इस समस्या का समाधान। वही जो पहचान वाली राजनीति थी 1920-1930 उससे कोई हटकर राजनीतिक भाषा निकल सकती है जिसमें इसका समाधान हो जाए, क्योंकि अगर वो पहचान वाली भाषा में फंस गए तो फिर वही घटनाक्रम दोहराया जाएगा। माइनॉरिटी अगर कुछ भी मांगेगी तो कहेंगे देखिए इनकी पहचान की वजह से ये मांग रहे हैं, वो एक मेजोरिटी को बहाना मिल जाएगा। वही जो प्रीटेक्स्ट ही था कहने का, ये तो सब पावर का गेम है और अगर पावर का गेम है तो हम दिखा देते हैं कि किसके पास कितनी पावर है। जो भारतीय संविधान के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती है वो चुनौती यही है कि जो उस संविधान का जो आधार था वो यही था कि नागरिक का, नॉट जस्ट ऑफिशियल सिटीजनशिप, आपका पासपोर्ट क्या है, आप वोटर क्या है, लेकिन एक व्यापक तरह से जिसको नागरिकता कहते हैं, व्हेन यू स्पीक टू ईच अदर एज अ सिटीजन, उसका और आपकी जो पहचान है उससे अगर आपने जुड़ाव रखा तो वो नागरिकता वही हो जाएगी, क्योंकि फिर वो नंबर्स गेम हो जाएगा। भाई ये तो हमारी पहचान है, हमारी जो सत्ता है, हम क्या बोल सकते हैं, किस विषय पे बोल सकते हैं, किस विषय पे बोलने का अधिकार रखते हैं, ये सब सिर्फ इसी से तय होता है कि हमारी पहचान क्या है, हम क्या मांग सकते हैं, कितना जोर से बोल सकते हैं, क्या पहन के आ सकते हैं। तो एक वो संवैधानिक भाषा थी जिसने मॉडर्न स्वरूप में कह लीजिए, गांधी जी उसको सांस्कृतिक संदर्भ में कहते थे, लेकिन ये एक कानूनी संदर्भ में, एक न्याय के संदर्भ में ये कहते थे इस नागरिकता पे पहचान का कोई असर नहीं होना चाहिए, लेकिन हमारी राजनीति बिल्कुल उल्टी है। और जो सोचने वाली खास बात यह है और जिसने बीजेपी को एक तरह से बदल दिया कि बीजेपी ने लोगों को ये कह दिया कि ये जो राजनीति है पहचान वाली यही तो चलती रही है इंडिपेंडेंस के बाद, बस हुआ सिर्फ ये कि उसमें माइनॉरिटीज को कुछ कंसेशन मिल जाते थे, आप लोगों को के साथ मेजॉरिटी के साथ डिस्क्रिमिनेट किया जाता था, लेकिन थी तो वो भी पहचान वाली राजनीति। और अगर पहचान वाली राजनीति खेलना है तो आप बता देते हैं किसके पास ज्यादा पहचान है, किसके पास। तो हमारे सामने जो सवाल ये उठेगा वो यही उठेगा और ये सोचने वाली बात है कि गांधी जी के पास सांस्कृतिक भाषा थी, कह रहे थे इस लेक्चर के पहले बिल्कुल ठीक कह रहे थे, आज जो हमारी समस्या है कि वो सांस्कृतिक भाषा बोलने वाले भी बहुत कम रह गए, वो भाषा ही बोलने वाले, संस्कृति तो क्या छोड़ ही लीजिए, और एक तरह से कह दीजिए कि क्या इसे शायद संस्कृति का खेल ही नहीं। लेकिन अगर उस सांस्कृतिक भाषा को भी बोल दिया जाए तो भी क्या आज की परिस्थिति कोई ऐसी नई भाषा है, कोई ऐसा नया संगठन है जो ये रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की राजनीति है इसको झेल सके। और बीजेपी के साथ सारा कैलकुलेशन यही है, आप करती रहिए अपनी संस्कृति, लगाते रहिए अच्छे बढ़िया पोस्टर, फैस रिजाइड करते रहिए, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम बोलते रहिए, अल्टीमेटली जो सत्ता है हमारी राजनीति में वो सत्ता चुनाव में ही तय होगी और हम दिखा देंगे चुनाव में किसका गठबंधन बनता है। तो आज जो इस आंदोलन के समस्या वो बहुत वैचारिक समस्या है कि अगर इसको नए आयाम पर ले जाना है तो एक तो इसको कैसा मोड़ देगी जो बीजेपी की, उसको कॉम्युनलाइज करने की जो चाल है, हिंदू मुस्लिम विषय बनाने की, इसको कैसे रोका जाए। लेकिन अगर वो आपने कुछ हद तक रोक दिया वो फिर एक नया रूप लेगी रिप्रेजेंटेटिव इलेक्टेड पॉलिटिक्स, वही 1935 में हुआ, आफ्टर ऑल कम्युनिज्म को जो बढ़ावा मिला था यूपी में जब इलेक्शंस हुए थे 1935 में, वो एक बड़ा मोड़ था, एक बड़ा आयाम था। और मेरा खुद का मानना है कि गांधी एक तरह से 1935 के बाद से असंगत होने लगे थे, क्योंकि ये रिप्रेजेंटेटिव भाषा की शर्तों वाली घोषणा इसके पास कितना पावर है वो भाषा समझ ही नहीं सकते थे।
ना उनके स्वभाव था ना वो उनके मूल्य थे। ये मैत्री कैसी जहां ये शर्त और अशर्त की भाषा। इसमें दो और चैलेंज मैं समाप्त करूंगा कि आज जब गांधी के बारे में बात करते हैं और ये बड़ी प्रोत्साहन देने वाली बात है, जो हमारे युवा है अम्बेडकर के चित्र लेकर, गांधी के चित्र लेकर, संविधान लेकर, कम से कम ध्वज तो वापस बीजेपी से ले लिया है और एक तरह से जो भय था बीजेपी ने जो आतंक फैला रखा था उसको कुछ हद तक तोड़ने की कोशिश करी, एक मानसिक आतंक जो था। लेकिन सांस्कृतिक संदर्भ में हमारा देश एक बड़े अजीब से दौर से गुजर रहा है और मैं एक इंग्लिश का फ्रेज इस्तेमाल करूंगा इसके लिए, इट्स अ काइंड ऑफ फटीग विद ग्रेटनेस। व्हाट डू आई मीन बाय फटीग विद ग्रेटनेस? कि मुझसे कई लोग ये सवाल पूछते हैं आजकल, नौजवान, युवा लोग, पॉलिटिकली लिबरल, लेफ्ट, भारत की ट्रेजेडी ये है कि कोई भी नेशनलिस्ट मूवमेंट अगर किसी भी आयाम से देखे, गांधी, नेहरू, टैगोर, पटेल, किसी को भी लगा लीजिए, पैंथियन ऑफ ग्रेटनेस। आज भी अगर उनका एक एक शब्द पढ़े आप, उन्होंने जो किया उसको मनन करें, एक तरह से अचंभा होता है इस तरह के लोग थे। लेकिन आज इस ग्रेटनेस में एक अरुचि सी हो गई है, अरुचि यही है कि इतने बड़े लोग थे फिर भी हमारी देश की दुर्दशा क्यों हुई, जो जो हमारे फेलियर्स हैं पिछले 70 साल के, डेवलपमेंट के, गरीबी हटाने के, किसी भी संदर्भ में हम फेलियर्स को ले लीजिए। वो 1930 में हिंदी सर्कल में ये चर्चा होती थी संस्कृति के विषय में, ये सवाल पूछा था कि भाई अगर हमारी संस्कृति इतनी महान थी तो हमारी ये दुर्दशा कैसे हो गई। राजीव प्रसाद द्विवेदी ने जो कहा था, ये पाणिनि की संतान को ही क्यों बेचनी पड़ रही है। ये सोचिए अगर यही मानसिकता एक तरह से हमारे नेताओं पे और महापुरुषों पे थोपी जाए, आज जो एंटी नेहरूवियनिज्म है वो एक तो क्या बीजेपी का आइडियोलॉजिकल प्रोपेगेंडा जो है वो है हर तरह से, एक तरह से नेहरू को डेनिग्रेट करना, ये ना समझना कि किस तरह की ऐतिहासिक परिस्थितियों में उन्होंने इस गणतंत्र को संभाला, वो सब है। लेकिन कभी कभी ये लगता है कि इस अरुचि के पीछे और कोई बड़ा गहरा सत्य, कि अगर नेहरू थे तो फिर हमारी वो हम कह सकते हैं न्यूआंस डिबेट में, भाई नेहरू की गलती नहीं है, इंदिरा गांधी की गलती है, 60s में ये होता तो ऐसा होता, वो होता तो ऐसा होता। लेकिन वही सवाल बार बार कि अगर गांधी, टैगोर और नेहरू 1947 के होलोकॉस्ट को नहीं बचा पाए, गांधी, टैगोर और नेहरू इस देश को गरीबी से नहीं उबार पाए, तो क्या अब हम ये निष्कर्ष निकालें वे होंगे वो महान नेता, होगा महान नेता, लेकिन अब वो हमारे लिए नहीं है। और जो मोदी जी की सबसे बड़ी कामयाबी रही है, इस मानसिकता को उन्होंने और गहरा कर दिया है। इसकी ऐतिहासिक डिबेट नहीं है, इट्स नॉट अबाउट डिबेटिंग यू नो व्हाट डिड नेहरू डू, व्हाट डिड पटेल डू, इट्स अबाउट दैट साइकोलॉजिकल मोमेंट। वही नीचे ने कहा था ना कि वो एक डेकेडेंस आता है, खुद की संस्कृति में रुचि हो जाती है। फैक्ट्स डोंट मैटर। एंड वन ऑफ द इंटरेस्टिंग थिंग्स अबाउट दिस मोमेंट, अगर आप देखें, दिस इज व्हाट आई एंड विद दिस मोमेंट, कि वी ऑल्सो थिंक दिस इज द एज ऑफ सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया का जो एक बड़ा कैरेक्टरिस्टिक है कि वो ट्रूथ और फॉल्सिटी में एसिमेट्री की लड़ाई है। आपको किसी को नीचा उतारने के लिए सिर्फ शक पैदा करने की जरूरत है,
आपको सत्य नहीं स्थापित करना है, सिर्फ शक पैदा करने के लिए। शक पैदा करना सत्य स्थापित करने से बहुत ज्यादा आसान होता है। और अगर आपने वो शक स्थापित कर दिया, नो ग्रेटनेस कैन सर्वाइव दैट डाउट। इंटरेस्टिंग काउंटरफैक्चुअल क्वेश्चन कि अगर आप इस मीडिया और सोशल मीडिया में राजनीति देखें, ना केवल हिंदुस्तान में तो पूरी दुनिया में सिर्फ दो ही तरह के मूवमेंट्स उभर के आए हैं। या तो वे मूवमेंट्स हैं किसी स्ट्रॉन्ग लीडर पे केंद्रित, ट्रंप, एर्डोगान, ओरबान, मोदी इत्यादि, बहुत अलग अलग परिस्थितियों से निकले हैं, अलग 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 संदर्भ है, लेकिन इनकी जो लीडरशिप स्टाइल है वो एक नेगेटिविज्म पे चलती है। हम कैसे किसी दूसरे पे शक पैदा करें, सिर्फ इशारा करने की बात है, शक पैदा हो गया, अपने कपड़े क्या पहने उससे शक पैदा करें। और ये एक कॉमन सा डिस्कोर्स बन गया है, और जो लोग इनकी वाहवाही करते हैं, जो सबूत मांगते हैं, हाँ ये मजबूत नेता है, सबूत क्या है, देखो इन्होंने सबको अपनी जगह बता दिया। शक इनके जो प्रोटेस्ट में मूवमेंट्स आए हैं उसमें बड़ी खास बात यह है कि कहीं भी दुनिया में कोई लीडर लेड प्रोटेस्ट मूवमेंट नहीं आया निकला। यूएस में जब 2009 फाइनेंशियल क्राइसिस आया, इवन ओबामा इज नॉट स्केप्ड पर्सनली, ग्रेट क्वालिटीज, वी कैन डिबेट पॉलिसीज अच्छी थी नहीं थी, लेकिन जिस तरह से ओबामा हैज बीन कट टू साइज इन अमेरिकन पॉलिटिक्स, आज जो यंग लोगों की आस्था है वो थी ऑक्यूपाई वॉल स्ट्रीट, इसका ना कोई चेहरा था, ना कोई लीडर था, ना कोई स्वरूप था। हमारे यहां जो मूवमेंट हो रहा है आज, इन दैट सेंस इज डिफरेंट फ्रॉम 1975। इसका ना कोई चेहरा है, ना केंद्र है, ना जयप्रकाश नारायण है, ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है। सो द एज ऑफ सोशल मीडिया हैज लेफ्ट यू विद टू पॉलिटिकल वोकैबुलरीज। एक वो पॉलिटिकल भाषा जो शक पैदा करती है, एक तरह से एक नया गठबंधन पैदा करना चाहती है, किसी को मारे वाहवाही होगी कहती एक तरह से, और दूसरी ये जो राजनीति है एक तरह से सृजनात्मक राजनीति है। ऐसा नहीं है कि इसमें नैतिकता नहीं है, इसमें बल नहीं है, और इसके बढ़ने से बल नहीं मिलेगा, लेकिन ये एक पारंपरिक राजनीतिक स्वरूप नहीं ले पा रही है। और जो हमारे लिए चुनौती अब ये होगी कि अगर देखिए गांधी पॉलिटिक्स कि इस राजनीति का जो सृजनात्मक स्वरूप है, इसका सोशल मीडिया से कनेक्शन यही इसीलिए है ना कि सोशल मीडिया विल नॉट टॉलरेट ग्रेटनेस, राइट, टॉलरेट्स ओनली हॉरिजॉन्टल एनोनिमस इक्वल कनेक्शंस, राइट। अब देखिएगा जैसे कोई लीडर उभर के आएगा, छह महीने में कुछ ना कुछ ऐसा हादसा वाक्य हो जाएगा कि शक निकल के आ ही जाएगा, तो वो ही लीडर इस माहौल में ट्राई कर सकते हैं जो इस शक्ति राजनीति को खेलना चाहता है, जो शक्ति की राजनीति चाहता है वो, उसके लिए जगह नहीं है इसमें। तो इन युवाओं ने जो एक ये नई तरह की राजनीति बनाई है, इसमें एक तरह से प्रयास ये है कि शक आप मूल्यों पे शक करना मुश्किल होता है, व्यक्तियों पे शक करना आसान होता है, और सबसे ज्यादा जो बीजेपी का कठिन वॉर है वो यही है आपकी हिपोक्रेसी एक्सपोज करना। हिपोक्रेसी इज़ द बेस्ट वेपन फॉर साइकिक वॉरफेयर। भाई इनके मूल्य तो अच्छे हैं, पर ये तो कभी अपने मूल्यों पे इन्होंने कुछ काम नहीं किया, कांग्रेस वालों ने, सेक्युलरिस्ट ने, लिबरल्स ने, राइट, एक ही मापदंड रहता है। तो मूल्यों पर शक करना मुश्किल है, लेकिन व्यक्तियों पर शक करना बहुत आसान है, और यही एक वजह है कि इस राजनीति, ये जो एक आंदोलन सा निकला है,
इसको राजनीतिक रूप देना इतना आसान नहीं होगा। और बीजेपी जो बैन कर रही है वो इसी बात पे कर रही है, करने दीजिए हल्ला होने दीजिए, हो सकता है पोलराइजेशन का बहाना मिल जाए। एक बीजेपी नेता ने एक इन अ मोमेंट ऑफ वीकनेस एक बार कहा, देखिए वो इंग्लिश में कहावत है ना, हेड्स वी विन टेल्स यू लूज। हम जो कर रहे हैं अगर हमने लागू कर दिया तो सही, लोग वाहवाही करेंगे, देखिए जो कहते हैं वो करते हैं और जो करते हैं वो लागू कर देते हैं। और अगर विरोध विरोध हुआ तो हमको नए शत्रु ढूंढने का नया बहाना मिल जाएगा, जो हमारा वजूद और हमारा अस्तित्व है। तो दोनों स्ट्रैटेजीज एक साथ है। तो सवाल ये उठता है, मुझे मैं ये कह रही कि गांधी जी के जो फेलियर्स थे, फेलियर्स ही और वो मानते थे फेलियर्स थे, उनके खुद के शब्द हैं एक तरह से 1920s में 1930s में, कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में जो पावर शेयरिंग की राजनीति है इसको किस तरह से ऐसा स्वरूप दिया जाए कि ये कॉम्युनलाइज ना हो, वो ही का वही सवाल आज वापस हमारे सामने। प्रेरणा की बात यह है कि गांधी कहेंगे नैतिक मूल्यों पे चलिए, प्रेरणा की बात यह है कि गांधी हमको इस अंधेरे में एक रोशनी दिखाएंगे कि कहां हमें जाना है। लेकिन आज हमारा संकट गहरा इसलिए है कि वो जो गांधी की चुप्पी थी 1947 में, कि ये जो गणतंत्र बना है इसमें जो सत्ता की समस्या है इसके बारे में मेरा कोई जवाब नहीं, वो मौन और वो चुप्पी, दैट इज व्हाट इज हॉन्टिंग अस एट दिस मोमेंट। थैंक यू। आज के समय को जिस बेबाकी से